أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا أبي القاسم محمد اللهم صل على محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل وآل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم ولعنة الله على أعدائهم وقتلتهم وغاصب حقوقهم أجمعين من الأولين والآخرين أما بعد فقد قال الله سبحانه في كتابه المبين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. قرآن کریم نے ہم کو ان چیزوں کے احترام کی طرف متوجہ کیا ہے کہ جن کو قرآن نے شعائر الہیہ میں شمار کیا ہے، جن کو اللہ نے محترم اور قابل احترام قرار دیا ہے، نشانیاں ایسی کہ جس سے دین حق پہچانا جائے اور حق باتوں کو سمجھا جائے۔ یہ ایک بہت ہی تفصیلی گفتگو ہے جو آپ کے درمیان زمانوں سے رائج ہے، اور اس پر علماء میں بے پناہ اپنے اپنے افادات پیش کیے ہیں۔ جو سامنے کی بات ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے پاس قرآن کریم کے ان آیات کے ساتھ احادیث رسول ہیں، عمل رسول ہے، اپنے اپنے طور پر تمام لوگ ان باتوں کو پیش کرتے رہتے ہیں کہ شاعر الہیہ کیا ہے، قابل احترام وہ کون سی چیزیں جو ہمیں معرفت رب تک لے جاتی ہوں۔ عزیزانا گرامی، میں زیادہ وقت اس پر نہ لوں گا چونکہ آج خاص طور سے ہماری گفتگو 8 شوال سے متعلق ہے، اور وہ جگہ جس کو ہم لوگ جنت البقیع کے نام سے جانتے ہیں اس پر گفتگو ہے۔ میں بہت وقت نہ لوں تاکہ ضروری باتیں سامنے آ جائیں۔ سب سے پہلی بات تو ہم یہ آپ سے کہیں گے کہ جو بنیادی وجہ ہے جنت البقیع کے سلسلے میں جو واقعات پیش آئے، اس کے لیے ہمارے علماء اسلام کیا دلیل پیش کرتے ہیں کہ یہ کام جو ہوا وہ ان کے نزدیک صحیح تھا اور ہم سب کے نزدیک وہ غلط ہے۔ میں تھوڑا تاریخی تجزیہ اس پر قرآن و احادیث کی روشنی میں کر لوں۔ جس بات کو ان حضرات نے برابر متوجہ کیا اور جو ان کی دلیلیں ہیں، میں اس پر قرآن کریم کی فتوے کی بنیاد، ایک تو ایک ایسی آیت ہے کہ جو میں تلاش کرتا رہا اور مجھے قرآن کریم میں نہیں ملی، وہ اس کو ان کے علماء نے نقل کیا ہے، میں ان کے حوالے دوں گا، جس پر انہوں نے کہا کہ قاتل الذین لا یؤمنون باللہ، یہ کہاں ہے کہ جو اللہ پر ایمان نہ رکھیں ان کو قتل کر دو، ان کو قتل کر دو، یہ کس جگہ ہے؟ یہ ہماری سمجھ میں نہیں آتا کہ ہم اس کو کہاں پر تلاش کریں، اور یہ ہماری ایک بنیادی غلطی ہے کہ ہم اصل ماخذ تک نہیں جاتے ہیں اور ہم قرآن کریم یا احادیث رسول کو دیکھے بغیر اپنی بات نقل کرنے لگتے ہیں۔ یہ ہماری بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ ہم اس کو سمجھیں کہ ہمارے لیے حق بات کیا ہے۔ میرے نزدیک یہ آیت یہ تو ہے کہ لا اکراہ فی الدین، دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، یہ کہاں ہے کہ ان کو قتل کرو جو لوگ ایمان نہ رکھتے ہو اللہ پر، یہ کہاں ہے؟ اس کے بعد پھر ایک اور آیت کا فائدہ حاصل کیا گیا
और ये मैं यूं ही नहीं कह रहा हूँ, तमाम हज़रात उलमा के लिए ठहर ठहर कर बात कर रहा हूँ कि जो लोग हमारे हम ख्याल ना हो, हम मसलक ना हो, वो गौर करें। मैं उन्हीं के लिए बात करता हूँ, आप गौर करें। मेरे पास इस वक्त एक किताब है जिसको मैं हवाले में पेश करूँगा। ये किताब भी कोई मामूली नहीं है, जिस पर इन्हिसार है मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब, अब्दुल वहाब के बेटे मोहम्मद के सारे तबलीगात का। उनकी किताब किताब तौहीद, उसकी तशरीह और तफसील और वजाहत के लिए उलमा ने बड़े, उनके हम ख्याल उलमा ने बड़े काम किए। उसमें बहुत बड़े आलिम हैं अब्दुल्ला सूरती, उन्होंने भी बहुत कुछ काम किया। उस किताब का मैं एक हवाला पेश करता हूँ कि जिस पर उन्होंने कुरान करीम की इस आयत से फ़ायदा उठाया कि जब उन्होंने सूरह अल बकरा की एक आयत को इस सनद में पेश किया कि जो लोग शिर्क कर रहे हों और बुतपरस्ती कर रहे हों, उसको उन्होंने मिला दिया कब्र परस्ती, कब्रों का पूजना, ये करना और वो करना, उन सब चीज़ों को उससे मिला के उन्होंने सूरह अल बकरा की एक आयत पेश की। ये आयत नंबर 193 है, जिस पर उन्होंने कहा कि वक़ातिलूहुम हत्ता ला तकूना फितनतन व यकून अद्दीन लिल्लाह। ये कौन सा हुक्म निकाला उन्होंने इस आयत का? इस आयत से पहले 190, 191, 192 की आयत और इसके फौरन बाद 194 की आयत, इन सब के मफहूम को सामने रखकर बात करना चाहिए थी। खाली ये आयत कि बस दीन फैल जाए और इसके लिए इन लोगों से कताल करो, कत्ल करो इनको, ताकि कोई फितना बाकी ना रह जाए। ये कहाँ पर है सूरह अल बकरा की वो आयत कि जिन लोगों ने हुजूर के सामने और उनके साथ वालों के लिए बाजार कत्ल का गर्म कर दिया था, हर तरफ कत्ल खून, मुआहदे के खिलाफ, जो मोहतरम महीने हैं उनका एहतराम ख़त्म, ऐसे लोगों के मुकाबले में हुक्म दिया गया था क़ताल का, उसे कहाँ से दीन फैलाने के लिए जवाज़ बना लिया गया? मैं उस किताब को आपके सामने अभी पेश करूँगा। ये सामने किताब है, इसको आप देखें, ये किताब तौहीद। और इस किताब तौहीद का लिखने वाला कौन है? ख़ुद मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब, ये उनका नाम लिखा हुआ है, मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब। ये उनकी किताब है तौहीद। बड़ी शद्दोमत से इस किताब पर बात की जाती है। मैं सबसे पहले अगर इसकी सारी फहरिस्त पढ़ूँ, मतलब मैं कहीं से आपके सामने पेश करता हूँ, ये पढ़ें, बाब मिन शिर्क के नज़र लिगैर अल्लाह। एक और जगह निकालता हूँ सुर्खी, कहीं पर भी कोई बात हम ले लें, कि मसलन उन्होंने कहा बाबुल खौफ मिन शिर्क, ये तमाम किताब में है। इस पूरी किताब की इन सुर्खियों के साथ उन्होंने एक आयत उसके अंदर मतालिब अपने बयान किए। मैं तमाम उलमा इस्लाम से दावत देता हूँ इस किताब के ज़रिए, जो ख़ुद मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब की है, उनकी इस पूरे किताब के अंदर जितने आयात और जितने मौजूआत कायम किए गए हैं, एक आयत मुझे आप दिखा दें इसमें जिसमें जो इस्लाम को कबूल ना करे, जो इस्लाम पर न हो, जो ऐसा शिर्क और फुला कर रहा हो, उसको कत्ल कर दो। एक आयत, एक हुक्म निकाल के दिखाओ फिर मैं कत्ल का हुक्म हो। फिर ये कहाँ से इसमें आ गई बात जिसको मैं आपके सामने पेश करने जा रहा हूँ? शेख ने अहले दरिया से फारिग होकर अतराफ़ और जवानिब का रुख किया और हर तरफ दावत और तबलीग का बाज़ार गर्म हो गया। अब आगे तफसील लिखते लिखते उन्होंने लिखा
अदावत और इनात का सिलसिला इंतहा को पहुंचा हक के वाज़े होने के बाद, हक के वाज़े होने के बाद। अब सुनिए जुमला, मुब्तदेईन कौन? बिदअत करने वाले लोग, व बेदीन लोगों से जिहाद किया गया, और वह मुताबिक आया करीमा कातिलुल्लज़ीन ला युमिनून बिल्लाह, ये कहाँ है? ऐसे नाम के मुसलमानों से जो न हलाल को समझते थे और न हराम को, हराम जंग की गई। तो इसका हुक्म कुरान में कहाँ है? सारी अमली ज़िंदगी में कहाँ है? आप गौर फरमाइए कि जो आपके दीन पर, आपके मसलक पर ना हो, या जो इस्लामी ज़िंदगी में रहकर अपनी इस्लाम पर पूरा अमल करते करने की बात करता हो, खुद इस किताब के अंदर मौजूद है कि इनके बाप इनके खिलाफ थे। मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब की मुखालफत में उनके बाबा थे, उनके बाप खुद अब्दुल वहाब, जिनका इंतकाल हो गया, वो इनके ख्यालात के मुखालिफ थे, और बहुत लोग मुखालिफ थे, लेकिन ये एक उस्ताद इनके अल्लामा जो सिंधी थे, उनसे मुतासिर होकर जब ये देख रहे थे मदीने में खड़े हुए, उसके वक्त लिखा है हुजरा नबविया, इतना बड़ा हरम नहीं होगा, एक हुजरे की शक्ल में होगा। इसी किताब में है कि लोगों को देखा, ये खड़े देख रहे थे, इनके उस्ताद आ गए, इन्होंने से पूछा ये क्या हो रहा है, लोग वहाँ फरियादे कर रहे थे, दुआएं मांग रहे थे, रोज़े रसूल था, तो इनके उस्ताद ने कहा कि इसको मिटा देना, ख़त्म कर देना वाजिब है। और फिर कुछ अरसे के बाद, वक्त गुजरता गया, मैं पूरी दास्तान बयान करूँ बड़ा मतसरफ होगा, पहला काम इन्होंने जो मुसलमा कज़्ज़ाब के मुकाबले में रसूल की तरफ से जंग करते हुए कत्ल हो गए थे, खलीफा सानी के भाई ज़ैद इब्न ख़त्ताब, उसके लिए इसी किताब में को उनकी कब्र वाली गुंबद बना लिया गया था। सबसे पहला काम मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब ने यही किया कि उस गुंबद को भी बड़े लोगों की मुखालफत के बावजूद ख़ुद कुदाल हाथ में लेके गिराया और अपना ये मिशन शुरू किया। ये मिशन क्यों था? अज़ीज़ाने गिरामी, तारीख के बड़े बहुत ही ऐसे वाक़यात हैं कि जिनको हम बयान करें तो आप में से बहुत से लोगों को फिक्र होगी कि ऐसा कैसे। देखिए, आज से तकरीबन 300 साल गुजरे, 296 साल पहले से ये दोनों शख्सियतें वजूद में हैं, एक मोहम्मद इब्न सऊद, एक मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब। कुछ अरसा गुजरने के बाद ये दास्तान इनकी जवानी से अगर हम बात शुरू करें मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब की, तो इस बात को यकीनी तौर पर 200 साल के करीब तो यकीनन हो जाते हैं कि जब ये तहरीक चली दोनों की मुआनसत से, मोहम्मद इब्न सऊद और मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब, क्योंकि 96 साल का सिन होकर इनकी मौत हुई है मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब की, दोनों में एक वादा हुआ। वो खाली शेख कबीला था मोहम्मद इब्न सऊद, कुछ लोगों से टैक्स वसूलता था, अपनी हुकूमत चलाता था, हुकूमत क्या आपके कबीले की शह सरदारी। ये होते होते होते, मैं दास्तान छोड़ रहा हूँ, वहाँ तक पहुँचे, फिर उनकी बीवी के करीब इनके फजाइल बयान किए गए, वो इनसे मुतासिर हुई और उन्होंने अपने शौहर से इनकी सिफारिश की और दोनों ने मिलकर एक वायदा हुआ, वो किताब में मौजूद है कि आप हमें नहीं छोड़ेंगे और हमें महसूल जो हम लेते हैं माफ़ नहीं करवाएंगे, इनका अगर इससे बड़ा तो इंतजाम हो जाए तो माफ़ करना। और फिर उन्होंने मिलकर वो तरकीबें बताईं कि जिसके बाद एक लश्कर बनाया गया, उस लश्कर के ज़रिए से कहाँ कहाँ क्या क्या जुल्म शुरू हुए, फौजकशी शुरू हुई, हंगामे हुए, और ये छोटे से शेख कबीला बढ़कर एक बड़ी हुकूमत के मालिक बनने लगे। ख़ुद इस किताब में जो इनकी हिमायत में है, इन्हीं की किताब है, इसके तफसीलात शुरू में है कि फ़ायदा ये पहुँचा कि शेख इब्न सऊद की हुकूमत नजद व इराक और हिजाज सब तरफ हो गई, जबकि इराक से बाद में निकाल दिए गए। और इनके यहाँ क्या हुआ, इसी किताब में मौजूद है कि इनके जो कर्ज़े थे शेख अपने मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब के, वो अदा हो गए। और दूसरा फ़ायदा यह हुआ कि दोनों ख़ानदानों में मुआहदा हो गया, नतीजा ये हुआ कि मोहम्मद इब्न सऊद की औलाद आज तक हाकिम है और मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब की औलाद आज तक वहाँ तकरीबन किसी न किसी रूप से काजी, अदालत, इन सब चीज़ों में, और इसका नतीजा ये है
कि अब से 125 साल पहले जो इनके एक हाकिम थे इन्हीं के ख़ानदान के, उनके ज़रिए से नजफ़ अशरफ और करबला को बुरी तरह से तबाह किया गया। 7,000 उन अफराद को जो करबला में ज़ियारत के लिए, उनके कत्ल कर दिया गया, सब मालोमलाल वहाँ का लूट लिया गया। ये हुकूमत का ख़जाना भरा जा रहा है। और फिर आज से तकरीबन 97 साल पहले, ख्याल कीजिए, इस वक्त से सिर्फ 97 साल पहले वो वक्त भी आया कि जिसमें सऊद इब्न अब्दुल अज़ीज़, मैं उनका पूरा शजरा आपको पढ़ के सुनाऊँ कि क्या है सऊद इब्न, कहाँ तक ये नस्लें फैलती रहीं और क्या क्या बातें सामने आईं। सऊद इब्न अब्दुल अज़ीज़, इब्न सऊद, इब्न अब्दुल रहमान, इब्न फैसल, इब्न तुर्की, इब्न अब्दुल्ला, इब्न सऊद, इब्न अब्दुल अज़ीज़, इब्न मोहम्मद, इब्न सऊद, ये पूरा शजरा आपके सामने पेश किया। और इसी तरह उधर का है, ये हर दौर में यही सब कत्ल खून और सब होता रहा, आज भी हो रहा है, आज भी हो रहा है। यमन के साथ जो हो रहा है आपके सामने, वो पूरी दुनिया, पूरी दुनिया में जो कुछ हो रहा है उनके ज़ेर साया इस वक्त भी हम देख रहे हैं कि सब भी जो हो रहा है। तो हम आपसे पूछते हैं कि क्या हुआ 97 साल पहले, इन दोनों ख़ानदानों की विरासत यहाँ तक आ गई कि जिसके बाद सऊद इब्न अब्दुल अज़ीज़, जिनका नाम आज हम आप सब जानते हैं, जबकि सभी सऊद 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 गुजरते रहे, इन्होंने क्या किया, मक्के और मदीने में दोनों में अपने नज़रियात के हिसाब से ज़बरदस्त तबाही लाए। मक्का मुज़दलिफ़ा जन्नतुल मआला, जो कब्रिस्तान जिसमें हज़रत अब्दुल मुत्तलिब, हज़रत अबू तालिब, हज़रत खदीजा, ने किन किन की खबरें सब मुनहदिब हुई, खुद मदीना मुनव्वरा में जन्नतुल बकी, जिसको आज हम जन्नतुल बकी कहते हैं, ये खाली बकी कहलाता था, एक टुकड़ा ज़मीन का जो बाहर से लोग आते थे मदीने की तरफ, रेगिस्तानों से गुजरते हुए पूछते थे कि शहर मदीना यसरिब जा रहे तो वहाँ पहुँचने की पहचान बताओ कि शहर करीब आ गया, तो लोग बताते थे कि दूर से तुमको कुछ झाड़ियाँ दिखाई देंगी उस रेगिस्तान में, समझ लेना कि वो जगह करीब आ गई है। उन झाड़ियों को, वो एक ही जगह होती थी, हर जगह नहीं, आज भी होती हैं, नरकुल की शक्ल की बड़ी बड़ी झाड़ियाँ, तो उनको गरकत कहते थे, पहचान थी मदीने की वो झाड़ियाँ जिन्हें गरकत कहा जाता था। उस वक्त तक उस टुकड़े का नाम बकी टुकड़े कहते थे, बकी गरकत कहलाता था। लेकिन ये शरफ़ और फजल था खानवादे रिसालत के लिए जो उस ज़मीन को उन्होंने दिया, जो लोग उस कब्रिस्तान में दफन होते थे वो बकी गरकत कहलाता रहा। लेकिन जब हुजूर के बाद साहब मसलन उस्मान इब्ने मसऊद, पहले सहाबी रसूल जो वहाँ दफन हुए, फिर खानवादे रिसालत, उनके अजवाज, जब ये तदफीन इनकी शुरू हुई, यहाँ तक कि हमारे चार इमाम, तब उस जगह का नाम जन्नतुल बकी पड़ा। हमारी शहज़ादी, खुद हुजूर के खानवादे के लोग, बड़े बड़े आज़िम उलमा, इन सब को किस तरीके से इन ख़बरों को खाली अपने नज़रिए की बुनियाद पर वीरान किया गया। आज सारी दुनिया के शिया, आज सारी दुनिया के चाहने वाले मुहिब्बान अहले बैत के दिल गमज़दा हैं। हम चाहते हैं कि सारी दुनिया के लोगों की इस बात को सुना जाए, और हम सबकी तमन्ना आपकी जबरी इस्लाम के नाफिज करने की बातों को हटाकर, ये जबरिया जबरन जो आप ज़बरदस्ती कर रहे हैं उससे हटाकर सबकी बात सुने। न कुरान के आयात आपके साथ हैं, न हदीस रसूल आपके साथ हैं, न तारीख़ इस्लाम आपके साथ है, सिर्फ आपका अपना हुकूमत का नज़रिया है और उसके साथ देने वाले लोगों का नज़रिया है कि जहाँ हमारे मासूमीन की खबरें हों, हमें उनके ऊपर से साए हटा दिए गए। तेज तरीन जुल्म सितम का निशाना आज वहाँ पर बकी में मौजूद है। हम सब की ये तमन्ना है कि खुदा करे कि वो वक्त आए कि इन खबरों पर वैसे ही आबाद किया जाए, उन खबरों के ऊपर गुंबद, तमाम रोज़े जिस तरह और जगहों पर हैं, इसमें कोई मुखालिफत दीन नहीं है, कोई मुखालिफत शरा नहीं है, सिर्फ एक इत्तेहाद इत्तेफाक आलम इस्लाम में निशानी होगी। लेकिन अगर आलम इस्लाम यकसू होकर, एक साथ होकर कोशिश ना करता, तो याद रखिए कि आपने खुद रोज़े रसूल को भी मुनहदिम कर दिया होता। मोहम्मद इब्न अब्दुल वहाब अपने बाप तक के मुखालिफ थे, उनके बाप ने मुखालिफत की उनके अकायद की, तो मैं नहीं कह रहा हूँ, आपकी किताबें शायद हैं। और दूसरी बात ये कि मुसैलिमा कज़्ज़ाब जो रसूल से लड़ा, मुर्तद था, जंग यमामा में कत्ल किया गया, उसके साथ कत्ल किए गए लोग,
आज उसी के नज़रियात की तरवीज इस शान से भी हो सकती है, ये गलत बात है। हम सब का अकीदा है कि जन्नतुल बकी में 8 शव्वाल को जो जुल्म कभी हुआ है उसका तदारुक किया जाए, और इसमें कोई मज़हब की मुखालिफत नहीं है, खाली आपके कुछ काजियों की, कुछ उलमा के फतावा हैं जो इस बात की। और इस वक्त आप ख़ुद गौर करें कि पूरी दुनिया में लोग अपने अपने बुज़ुर्गों के जो आसार हैं उनका तहफ़्फ़ुज़ करते हैं। आप कभी अगर इस तहफ़्फ़ुज़ करें तो उससे दीन इस्लाम की और नशो नमा है और मुखालिफिन इस्लाम की शिकस्त होगी। हमारे नज़दीकी सबसे बेहतर है कि आप इसको सब मिलकर जो है हमारी इस बात को सुने जो हमारे शियों की तरह सारी दुनिया में एहतजाज है, उस पर नज़र डालिए और गौर कीजिए कि बेहतर क्या है। हम अपील करते हैं आपसे, आप गौर कीजिए इस बात पर, क्या ये मुनासिब है कि नहीं है। सारी दुनिया इस्लाम आपसे ख्वाहिश रखती है, चंद काजियों और मुफ्तियों के जो उनके ज़ाती मफादात के फतावा है उनसे अपने को निकालें, और निकाल के आलम इस्लाम के उलमा इस्लाम को बिठाल कर गौर करेंगे क्या हक़ है क्या बातिल है। वस्सलामु अलैकुम।